गुड मॉर्निंग माई डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक अगेन इन टुडेज लेक्चर फॉर क्लास 4, सब्जेक्ट इंग्लिश रीडर बेटा, एंड योर बुक्स नेम इज एसेंस. ओके, सो टुडे आई विल टीच यू द लेसन ऑफ एसेंस बुक, एंड दिस इज योर चैप्टर नंबर 4, और यू कैन से लेसन नंबर 4 दैट इज गिवन इन योर एसेंस बुक. यू कैन सी ऑल्सो देयर गिवन ऑन पेज नंबर 30, एंड इट इज लेक्चर नंबर 1. ओके, because today is the first day of this lesson, so it is lecture number 1, and today's topic is funny won. Here J will be silent and UAN will be read as won. Okay, funny won. Okay, I'm repeating my pronunciation again, funny won. Understood? So today I will just explain this lesson. Okay, I'll just explain this lesson, means explanation will be taken of this lesson, funny one, and along with this word meaning, means the word seems very difficult or very means hard to know or very difficult to understand, I'll mark them or I'll underline them, and then I'll tell you in their Hindi meaning also along with the explanation. Okay my dear students, so let's start our today's lecture. So it start from here, funny one, J will be silent and you will read as one. Okay, funny one. It is said laughter the best medicine, it cheers up one's spirits, try it yourself. ऐसा कहा गया है कि laughter जो है, हंसी है, वो best medicine होती है बेटा. अगर हम कभी भी हमें sad feel हो रहा है, if we are feeling so sad, then the best medicine is to cure our illness or cure our anything, means any problem, is laugh. Okay, hasi, and you can say laughter. It cheers up one spirit, matlab hame kya karti hai, cheer up karti hai hamari spirit, matlab atma ko cheer up karti hai, hame khush karti hai. So let's start our today's lesson, and it based on the same thing beta, because here you will read about a funniest boy, that is one. He is the laziest boy and he is the funniest boy also. Matlab funny bhi hai, lazy bhi hai, and you will read the interesting thing about him in this lesson. He is very funny, he is a very lazy man, a lazy boy, and he does funniest thing in this poem. ठीक है, वो funniest thing मतलब funny funny चीजें करता है इसमें, और आपको बहुत हंसी भी आएगी. Okay, and you will enjoy this lecture also. Before going, लेट्स गेट गोइंग, मतलब करने से पहले आपको ये देखना है. हेयर यू कैन सी फ्यू बबल्स इन विच पिक्चर्स आर शोन, एंड बबल्स इन बबल्स यू विल राइट और यू विल फिल दैम विद द सुटेबल आंसर्स गिवन ऑन द नेक्स्ट पेज. वेट, सी बेटा, फिलिंग द सुटेबल डायलॉग इन टू ईच एम्प्टी बॉक्स, मतलब एम्प्टी बॉक्स गिवन है आपको, इसमें आपको सुटेबल डायलॉग फिल करना है. डायलॉग आपको नेक्स्ट पेज पर गिवन है. टिक From the box one given on next page, मतलब next page पर आपको कुछ dialogues given है, वो आपको इस picture के according, मतलब आपको देखना है कि pictures में क्या क्या given है, उसके according आपको इन bubbles में fill करना है, आपको खुद करना है, and ma'am will discuss with you same, मतलब the same thing with you later, means in next lecture I will discuss with you. Okay, how did you complete this? This I will discuss with you later. Okay, so first of all this will be done by you only. Without seeking anybody's help, without relying on others, you have to do it yourself. अपने आप करना है आपको ये बेटा. Here you can see 1, 2, 3, 4, 5, 6. Six bubbles are given and six dialogues are given here. Fill these dialogues according to the pictures given over there. मतलब जो pictures given है उनके according आपको dialogues fill करने हैं, कि उस picture में अगर वो वैसे react कर रहे हैं तो कौन सा dialogue बोला होगा उस man ने, उस lady को, तो वैसे ही. ठीक है, oh no, and you find that funny. Why are you smiling so much today? तो मैं बताती हूँ आपका फर्स्ट बबल होगा उसमें ये फील होगा. मैं आपको बस एक हिंट दे रही हूँ, यहाँ से स्टार्ट होगा. Why are you smiling so much today? क्या तुम इतना स्माइल क्यों कर रहे हो? उसकी वाइफ ने अपने हस्बैंड से पूछा. तो फर्स्ट बबल में ये फील होगा, उसके बाद अकॉर्डिंगली अकॉर्डिंग टू द पिक्चर्स, अकॉर्डिंग टू दीज इमेजेस यू विल फील दीज बबल्स. ओके, इन फ्यू जो बबल्स गिवन है आपको, फाइव बबल्स जो गिवन है, उनमें आप फाइव डायलॉग्स को अपने अकॉर्डिंग फिल करोगे, सिचुएशन के अकॉर्डिंग. अंडरस्टूड? नाउ लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज लेसन. सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम हियर, रीड एंड रिजॉइस. हियर द स्टोरी ऑफ अ लिटिल बॉय वन हु स्टडीड इन क्लास 4. मतलब ये स्टोरी किसके बारे में है? लिटिल बॉय, छोटा सा बेबी है, छोटा सा लड़का है, जिसका नाम है वन, जो कौन सी क्लास में पढ़ता था?
फोर्थ क्लास में, फोर्थ ग्रेड में ही वुड स्टडी इन फोर्थ ग्रेड. नाउ लेट्स स्टार्ट. उसकी देखो इसमें बेटा टू करेक्टर्स ही गिवन है इसके अंदर, एक तो वन एंड हिज मदर ऑल्सो. ओके, हु इंस्ट्रक्ट हिम, हु टेल्स हिम टू ब्रिंग सम थिंग फ्रॉम द मार्केट एंड वट डज वन डू ऑन द वे विल बी द फनीस्ट थिंग फॉर यू. देखते हैं कि वन क्या करता है, क्या वो लेके आता है सामान को, या फिर वो ऐसा क्या काम करता है जिसकी मुश्किल से उसकी मम्मी क्या होती है, हर मदर गॉट एंग्री विद हिम एंड वट डज शी डू एंड इन द एंड यू विल फाइंड इट द वेरी फनी. ओके, सो लेट स्टार्ट. अंडर द स्प्रेडिंग टमरिंड ट्री ले वन. टमरिंड क्या होता है, इमली का पेड़, खट्टी इमली होती है ना, दैट इज इमली का पेड़. तो टमरिंड ट्री के नीचे वन लेटा हुआ था, हैट ओवर हिज हैड, मतलब उसके सिर पर क्या थी, हैट, मतलब हैट क्या होती है, कैप उसके सिर पर थी. ही हैड स्लेप्ट द होल मॉर्निंग, मतलब वो पूरे दिन सोया हुआ था. ठीक है, पूरी मॉर्निंग से वो सोया हुआ था. सडनली ही हर्ड हिज मदर, उसने मतलब अचानक उसकी मम्मी ने उसको क्या करा, उसने उसकी मम्मी अपनी मम्मी की आवाज़ उसको सुनाई दी. ही हर्ड हिज मदर, वन वेयर आर यू, मम्मी ने क्या बोला उसको, वन वेयर आर यू, वन तुम कहाँ हो, स्लीपिंग अगेन, तुम दोबारा सो रहे हो. क्वेश्चन मार्क का गिवन क्या है यहाँ पे, मम्मी से दोबारा पूछ रहे हैं, स्लीपिंग अगेन, क्या तुम दोबारा सो रहे हो. यू आर द लेजीएस्ट बॉय आई एवर सीन, मतलब तुम तो बहुत, तुम तो लेजीएस्ट बॉय हो, सबसे लेजी बॉय हो, सबसे ज़्यादा आलसी लड़की हो मैंने आज तक, मतलब आज तक जो भी लड़के देखे ना मैंने, सबसे लेजीएस्ट उनमें तुम हो. ठीक है, यहाँ पे बेटा इसको हम ये, दिस इज द शॉर्ट फॉर्म ऑफ आई हैव, तो इसको बोलेंगे आईव, आईव. ओके, दिस आई टॉट यू, मैंने पढ़ाया भी था आपको ये कि शॉर्ट फॉर्म को कैसे रीड आउट करते हैं, तो उसको बोलेंगे आईव. यू आर द लेजीएस्ट बॉय आई एवर सीन, तुम सबसे लेजीएस्ट बॉय हो जो मैंने आज तक देखे हैं, उनमें सबसे ज़्यादा लेजी बॉय तुम ही हो. यू कैन सी पिक्चर हेयर ऑल्सो, यहाँ पे लेटा हुआ है ये विद हिज हैट ओवर हिज हैड. यू स्लिप द मॉर्निंग अवे वाइल योर फादर वर्क्स हार्ड इन द फील्ड, मतलब तुम मॉर्निंग में सोते रहते हो जब तुम्हारे पापा काम के लिए मतलब फील्ड में काम करते हैं, बहुत कठिन मतलब कठिन मेहनत करते हैं, कठिन संघर्ष करते हैं, उस टाइम पे भी तुम पूरी मॉर्निंग में मतलब मॉर्निंग टाइम में तुम सोए रहते हो. व्हाट शैल आई डू विद यू, कि मैं तुम्हारे साथ क्या करूँ, ऐसा मैं तुम्हारे लिए करूँ तो करूँ क्या, मतलब हर मदर वॉज वेरी एंग्री विद हिम बिकॉज ही वॉज सो लेजी एंड ही वुडन लिसन हर मदर एट ऑल. ही वॉज नॉट, यू कैन से ही वॉज नॉट ऑबीडियंट चाइल्ड ऑल्सो, बेटा वो ऑबीडियंट नहीं था, वो पेरेंट्स की बात नहीं मानता था, मम्मी की बात नहीं मानता था, एंड वॉज लेजी बॉय, और वो लेजी बॉय भी था बेटा. ठीक है, स्टिल योनिंग वन गॉट अप रब्ड हिज आईज एंड स्ट्रेच हिज आर्म्स लेजीली, मतलब अभी वो क्या कर रहा था बेटा, योनिंग इज जम्भाई ले रहा था, स्टिल योनिंग, वो अभी भी जम्भाई ले रहा था. जो फिर युआन गॉट अप, मतलब युआन खड़ा हुआ, रब्ड हिज आईज, उसने अपनी आंखों को रब किया, एंड स्ट्रेच हिज आर्म्स लेजीली, और अपनी मतलब जो बाहों को फैलाया, मतलब जब हम लेजी होते हैं या फिर हम सुबह उठते हैं तो अपनी जो हाथों को अंगड़ाई लेते हैं ना लेजीली, मतलब आलस में भरा हुआ, वो अपने हाथों को फैलाने लगा. मदर मैट वन एट द डोर एंड सेट, अब मम्मी वन से डोर पे मिली और उन्होंने उसे कहा, गो टू द मार्केट एंड बाय सम सॉल्ट एंड फाइव लाइव क्रैब्स, मतलब कि तुम मार्केट जाओ और कुछ नमक लेके आओ और पांच क्रैब्स लेके आओ मेरे लिए. ठीक है, ये क्रैब्स होते हैं, देखो ये पिक्चर गिवन है यहाँ पे, क्रैब्स लेकर आओ मेरे लिए. डोंट प्ले ऑन द वे एंड कम होम क्विकली, मतलब रास्ते में मत खेलना एंड घर पे जल्दी आना. व्हाट डिड सी से, डोंट प्ले ऑन द रोड, सॉरी डोंट प्ले ऑन द वे, मतलब रास्ते में मत खेलना एंड कम होम क्विकली, और घर पे जल्दी आना. वन टुक द मनी एंड वॉज सून ऑन हिज वे, वन ने पैसा ले लिया मम्मी से, मनी ले लिया एंड वॉज सून ऑन हिज वे, और वो अपने रास्ते वो जल्दी ही मतलब चला गया. रीचिंग द मार्केट, मार्केट में पहुँचने के बाद जैसे वह मार्केट में पहुँचा, ही सॉ एन ओल्ड वूमैन सेलिंग क्रैब्स, उसने देखा एक जो बूढ़ी औरत थी वो क्या कर रही थी, क्रैब्स को बेच रही थी. क्रैब्स ही होते हैं बेटा ये, ऐसे तरह का मतलब इंसेक्ट टाइप के होते हैं,
यहाँ पे कुछ लोग वहाँ पे इनको खाते हैं, ठीक है, इसकी सब्जी बना के खाते हैं, वो जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं वो इनकी सब्जी बना के खाते हैं। ही पिक्ड अप अ लॉन्ग स्टिक एंड पोक्ड एट द क्रैब्स, मतलब उसने एक लंबी स्टिक ली, उठाई और पोक्ड एट द क्रैब्स। पोक का मतलब होता है उंगली दिखाना, उंगली करना, बट यहाँ पे उसने स्टिक को लेके क्या करा, क्रैब्स के ऊपर वो ऐसे क्रैब्स को धक्का मारा, धक्का मार के देखा। हे व्हाट आर यू डूइंग विद माय क्रैब्स, शाउटेड द वुमन। अब जो लेडी थी जो क्रैब्स को बेच रही थी, सेलिंग, जो द वुमन हु वाज सेलिंग दीज क्रैब्स सेड टू बॉय, उसने बॉय से कहा कि हे व्हाट आर यू डूइंग विद माय क्रैब्स, कि तुम मेरे क्रैब्स साथ में क्या कर रहे हो। देन व्हाट डिड ही रिप्लाई, उसने क्या रिप्लाई किया वन ने, उसने कहा आई एम ट्राइंग टू सी इफ दे आर अलाइव, मैं ये देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या वो जीवित हैं। प्लीज गिव मी फाइव बिग क्रॉलिंग वंस, सैड वन, कि मुझे पांच बड़े बड़े क्रैब्स दे दो जो क्रॉल कर रहे हो, रेंगते हों, मतलब जो जीवित हों और रेंग रहे हों, मुझे वो दे दो, स्वान ने उस लेडी से बोला। आफ्टर गेटिंग द क्रैब्स टाइड टुगेदर, मतलब जब उसको क्रैब्स मिल गए उसने उनको बांध लिया, टाइटली बांध लिया, टाई कर लिया, वन मूव्ड ऑन टू अ मैन सेलिंग सॉल्ट। अब वन उस मैन के पास गया जो कि नमक बेक रहा था। वन सेड, उसने उससे कहा, तो किसी मम्मी ने क्या बोला था उसको कि आपको क्या लेके आना है, नमक लेके आना है और क्रैब्स लेके आना है, तो अब वो नमक लेने के लिए गया क्योंकि ही ऑलरेडी परचेज क्रैब फ्रॉम द लेडी, ठीक है, अब वो क्या गया, नमक लेने के लिए गया, सॉल्ट लेने के लिए गया। वन सेड इफ योर सॉल्ट इज रियली सॉल्टी देन गिव मी 50 centavos वर्थ, मतलब कि अगर तुम्हारा जो नमक है वो रियली सॉल्टी है, नमकीन है, तो प्लीज़ मुझे 50 centavos का, मतलब 50 centavos, वहाँ पे स्पेनिश, मतलब ये एक करेंसी होती है, जैसे हम रुपए में करेंसी होती है हमारे इंडिया में, ऐसे स्पेनिश एंड पोर्टुगीज की जो करेंसी होती है वो बेटा सेंटावॉस होती है, तो मुझे 50 centavos का क्या दे दो, नमक दे दो, उसने ऐसे बोला। अब With the crabs and a small bag of salt, one started for home. मतलब कि उसने अब क्रैब्स भी ले लिए और उसने बैग में सॉल्ट भी ले लिया, नमक भी ले लिया। One started for home. अब वो घर के लिए चल दिया। कौन? One ने, जब उसने purchasing कर ली, उसने नमक purchase कर लिया और क्रैब भी purchase कर लिया, तो he went to home. वो घर के लिए चला गया और वो चल दिया, you can say चल दिया वो। Whistling, मतलब वो सीटी बजाते जा रहा था। He passed by the river bank, मतलब कि नदी के किनारे से वो सीटी जाता वो जा रहा था, suddenly, अचानक। आप देखो कुछ ना कुछ तो होना था यहाँ पे, क्योंकि वन थोड़ा लेजीएस्ट बॉय था, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा लेजीएस्ट था, लेजी बॉय था, और एज हर मदर इंस्ट्रक्टेड हिम नॉट टू प्ले ऑन द वे, बट वन तो ऐसे रह नहीं सकता था बिना खेले। अब उसने क्या करा, आगे क्या होता है, सडनली ही हर्ड सम वॉइसिस कॉलिंग हिम, तभी अचानक से क्या सुना, कुछ आवाज़ें उसे पुकार रही थी, उसने सुना कि कुछ कोई लोग उनको बुला रहे थे, कुछ बच्चे उसको बुला रहे थे। वन कम प्ले विद अस, इजंट इट अ नाइस डे टू हैव फन, उसके फ्रेंड्स ने क्या बोला उसको, कम प्ले विद अस, कि वन आओ हमारे साथ खेलो, क्या ये दिन अच्छा नहीं है, मतलब मस्ती करने के लिए, क्या ये टाइम अच्छा नहीं है, दिन अच्छा नहीं है, उसकी फ्रेंड ने बोला ऐसे उससे। अब वन टू वन को तो क्या हो गया, वन ने सोचा हाँ यार मुझे खेलना चाहिए, तो उसने क्या क्या सोचा, पॉइंटिंग टू द क्रैब्स एंड सॉल्ट वन सेड मदर नीड्स दीज, अब उसने क्रैब्स के तरफ पॉइंट आउट करके, मतलब ऐसे उंगली दिखा के बोला कि देखो ये मेरे पास क्रैब्स भी हैं, मेरे पास नमक भी है, अब मम्मी को इनकी ज़रूरत है, मम्मी को ये चीज़ें चाहिए, बट आई हैव एन आइडिया, लेकिन मेरे पास एक आइडिया है। देखो यहाँ पर भी उसने अपनी ट्रिक यूज़ करी, उसने क्या बोला कि मेरे पास फिर भी एक आइडिया है। Untying the crabs, untying का मतलब क्या है बेटा यहाँ पे, untying मतलब tie करना is बांधना, untie करना मतलब खोल देना, untying the crabs, अब यहाँ पे ing लग रहा है, मतलब crabs को खोलते हुए, उसने tie किए हुए थे ना crabs को, अब उसने वो खोल दिए, untying the crabs, crab को खोल दिया, क्योंकि crabs क्या थे, alive थे, जीवित थे, वो मरे हुए crabs नहीं थे, वो जीवित थे, ठीक है, उन्हें खोल दिया crabs को, he said to them, और उनसे कहा, इन crabs से जो केकड़े बोलते हैं इनको ऐसे, उनसे कहा, क्या बोलता है उनसे, मदर इज वेटिंग फॉर यू सो वॉक होम, देखो सी द फनीएस्ट थिंग हेयर, कितनी फनी चीज़ है, उसने क्या बोला कि मदर इज वेटिंग फॉर यू, कि मम्मी तुम्हारा वेट कर रही हैं, सो वॉक होम, ठीक है, तो तुम घर जाओ,
घर के लिए चले जाओ, गो स्ट्रेट ऑन दिस रोड, इस रोड पे स्ट्रेट जाना, सीधे जाना एंड टर्न लेफ्ट एट द बिग टैमरिन ट्री, और इमली के पेड़ से तुम लेफ्ट टर्न ले लेना। मेरा वहाँ पे एक बड़ा घर, मतलब घर भी है, एक बड़ा सा एक इमली का पेड़ है, उसमें तुम लेफ्ट टर्न लोगे तो तुम मुझे मेरे घर पहुँच जाओगे। यू विल सी द ओपन किचन डोर वेयर मदर इज, गो गो, वो क्रैप से बोल रहा है। और मतलब कितनी सिली सिलियस थिंग है बेटा, कितनी सिलियस वे में उसने क्रैप्स को बोला। क्या क्रैप्स को फॉलो करते? नो, हैव दिस सेंस टू लिसन अस, क्या उनके पास सेंस है हमें सुनने के लिए? नो, दे आर क्रैप्स ओनली, स्मॉल स्मॉल बींग्स आर देयर, कैन दे फॉलो आवर इंस्ट्रक्शंस, क्या हमारे इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर सकते हैं वो? नो, नॉट एट ऑल, नहीं। लेकिन फिर भी उसने उनको ऐसे बोल दिया, उसने जगह कि अब क्रैप तो मेरे घर ही पहुंच जाएंगे, ठीक है, इसको ऐसे बोल दिया क्रैप से। यू विल सी द ओपन किचन डोर, कि तुम मुझे वहाँ पे एक डोर मिलेगा किचन का खुला हुआ, वेयर मदर इज, वहाँ मेरी मम्मी है, जाओ जाओ उनके पास चले जाओ। देन ही लुक्ड अराउंड फॉर अ सेफ प्लेस फॉर द सॉल्ट, अब उसने देखा कि मेरे पास नमक भी है, अब उसने नमक के लिए एक प्लेस देखा जहाँ पे सेफ, कोई सेफ प्लेस हो, सुरक्षित जगह हो, उसने वो नमक ढूंढी। फाइनली ही पुट द बैग इन द रिवर वेयर द वाटर वॉज वेरी शैलो, शैलो मतलब थोड़ा उभरा हुआ होना, थोड़ा ऊपर ऊपर दिखना पानी, तो उसने जब और मतलब यू कैन से यहाँ पे कम पानी दिखा उसे, तो उसने क्या करा, फाइनली अंत में उसने क्या कर दिया, अपना जो बैग है जिसमें उसने नमक रखा हुआ था उसको रिवर के उस जगह में रख दिया, उसमें जहाँ पे पानी क्या था थोड़ा कम था, मतलब रिवर के अंदर उसने पानी बैग को रख दिया। यू थिंक इफ यू कीप अ पैकेट ऑफ सॉल्ट इन साइड द वाटर, इन कीप अ बैग ऑफ सॉल्ट इन विच सॉल्ट इज कैप्ड एंड सडनली यू पुट इन द वाटर, वट विल हैपन देन, क्या होगा इसके बाद में? ऑब्वियस है जो नमक पिघल जाएगा, है ना, तो क्या हुआ आगे? पिघलना मतलब कि वो पारा सारा पानी पानी में वो बैठ जाएगा या फिर पानी में वो डिजोल्व हो जाएगा, घुल जाएगा नमक, यही होता है ना। अब क्या हुआ आगे? तो उसने वहां रख दिया उस बैग को जिसमें नमक था, उसको पानी के अंदर रख दिया। हियर ही सेड टू हिमसेल्फ, उसने अपने आप से क्या बोला, देखो यहाँ भी फनी थिंग है, नाउ नोबडी विल वॉक अवे विद इट, अब कोई भी इनको अपने साथ नहीं लेके जा सकता। अब उसने सोचा कि मैंने इसको सेफली रख दिया है पानी के अंदर, अब तो इनको ले जा ही नहीं सकता नमक को। बट उस बुद्धू को ये नहीं पता था, उस बॉय को, इतना सिली बॉय था वो, मूर्ख था और फनी भी था थोड़ा सा, उसको ये नहीं पता था कि अगर वो नमक को पानी के अंदर रखेगा तो व्हाट विल हैपन, इट विल डिसॉल्व इजीली, ओके, वो तो डिसॉल्व हो जाएगा उसके अंदर, पानी के अंदर घुल जाएगा, उसको ये बात नहीं पता थी और उसने उसके अंदर रख दिया। अब उसने सोचा कि अब मुझे हाथ से नमक कोई लेके नहीं जाएगा, नमक भी सेफ है, क्रैब्स भी घर पहुंच गए, अब मैं खेल सकता हूँ इजीली, ठीक है, उसने एक प्लान बना लिया। इन नो टाइम वन वॉज विद हिज फ्रेंड्स प्लेइंग एंड शाउटिंग एज हिज हर्ट्स कंटेंट, अब वो कुछ टाइम में वो क्या हुआ, अपने फ्रेंड्स साथ में खेलने लगा और वो शाउट करने लगा, क्योंकि वो उसे बड़ा सुकून मिल रहा था, वो बड़ा खुश था अंदर से। ही रिमेंबर्ड टू गो होम ओनली व्हेन द सन बिगेन टू सेट, उसे याद आया कि उसे घर भी जाना है, कब, जब क्या था, सूरज छिप गया, जब सूरज छिप गया तो उसने उसको याद आया कि उसे घर भी जाना है। वॉन्स मदर स्टूड बाय द टैमरिन ट्री वेटिंग फॉर हर लेजी सन, अब वॉन की जो मदर थी वो इमली के पेड़ के पास में खड़ी हुई थी अपने लेजी बेटे के इंतजार में, अपने बेटे का वेट कर रही थी। सीइंग वॉन शी शाउटेड, वॉन को देखते उसकी मम्मी चिल्लाई, व्हाट हैव यू टू से, मतलब तुम्हारे पास अब कहने के लिए क्या है? समबडी स्टॉल द सॉल्ट, एक्सप्लेन वॉन, वॉन ने चिल्ला के वहा मतलब बड़े ऐसे बहुत तेज उसमें कहा, वर्ड्स में कहा, समबडी स्टॉल द सॉल्ट, किसी ने नमक चुरा लिया, नाउ यू टेल मी हु स्टॉल हिज सॉल्ट, किसने चुराया उसका नमक? नोबडी बेटा, नोबडी स्टॉल हिज सॉल्ट, बिकॉज ही हिमसेल्फ पुट इन द वाटर वेयर द सॉल्ट डिजॉल्व इटसेल्फ, ओके, उसने पानी के अंदर रखा और पानी में नमक घुल गया, उसको लगा कोई उसका नमक चुरा के ले गया। स्टॉल द सॉल्ट, व्हाट डू यू मीन, यल्ड द एंग्री मदर, मम्मी ने बोला नमक चुरा लिया, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? उसकी मम्मी उसके ऊपर बहुत तेज, मतलब गुस्से से बहुत ज्यादा चिल्लाई, उसके ऊपर चीखी, यल्ड इज चीखी बहुत तेज, अगर तुम कुछ रॉन्ग करते हो ऐसा, अगर तुम्हारी मम्मी सुबह से वेट कर रही है तुम्हारे लिए कि तुम अब आ रहे हो, अब घर आओगे, अब उनका सामान लेकर आओगे और तुम नहीं आते तो क्या होगा मम्मी? ऑब्वियस है, मम्मा विल गेट एंग्री, है ना,
तो सेम थिंग वॉज हैपन्ड विद हिज मदर ऑल्सो. शी वेंट मतलब शी वॉज सो एंग्री विद हिज सन विद हिज लेजी सन बिकॉज ही डिडंट कम टू होम एंड ही वॉज प्लेइंग विद हिज फ्रेंड्स ऑल्सो. अपने फ्रेंड के साथ नहीं खेल रहा था. नेक्स्ट. Well, said one, I had kept in a safe in a very safe place under the water, and when I went to fetch it, it is just wasn't there. मतलब उसने क्या कहा? One ने कहा, बड़े मतलब easy way में कहा, I had kept it in a very safe place. मतलब कि मैंने बड़े सुरक्षित जगह पे रखा था, पानी के अंदर. उसने क्या बोला? मैंने पानी के अंदर बड़े सुरक्षित place पे रखा था. And when I went to fetch it, जब मैं उसे लेने गया वहाँ पे, went fetch मतलब बेटा लेना, लेने जाना. लेने जाना. लेने गया तो वहां पे नमक नहीं था. एंड व्हाट अबाउट द क्रैब्स? अब उसकी मम्मी ने पूछा, क्रैब्स का क्या हुआ? तुम क्रैब्स भी तो लेने गए थे. Didn't they come home? Now what did he say? अपनी मम्मी से क्या बोला? Didn't they come home? क्या वो घर वापिस नहीं आए? वो वापिस मतलब घर नहीं आए क्या वो? Well, I explained the direction to the house very clearly. कि मैंने उनको डायरेक्शन दी थी घर की, बहुत क्लियरली मैंने उनको डायरेक्शन दी थी कि ऐसे ऐसे घर पहुंच जाना. दे डिड लुक इंटेलिजेंट एंड ऑफ कोर्स दे वर अलाइव सो दे कुड वॉक. सेम वन के वो दिखने में तो इंटेलिजेंट लग रहे थे, इंटेलिजेंट थे, और ऑफ कोर्स दे वर अलाइव और जीवित भी थे वो. मम्मी मैंने उनको डायरेक्शन भी दी, वो जीवित भी थे, वो इंटेलिजेंट भी थे और वो चल भी सकते थे. तो मैंने उनको घर की डायरेक्शन बता दी, फिर भी वो घर नहीं आए. एक्सप्लेन वन मतलब वन ने अपनी मम्मा से ये बोला. वन्स मदर शुक विद एंगर मतलब उसकी मम्मी गुस्से से भर गई बहुत ज़्यादा. उसको उसकी मम्मी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया. वन्स मदर शुक विद एंगर उसकी मम्मी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया वन के ऊपर. शी कुडंट से अ वर्ड, अब उससे एक शब्द भी नहीं बोल पाई. ठीक है, शी वॉज फिल्ड विद एंगर, वो बहुत गुस्से में थी. She just turned her back. अब वो पीछे मुड़ी and hurriedly went inside the kitchen. और जल्दी जल्दी वो किचन में चली गई, slamming the door behind. और अपने जैसे डोर, जब मम्मी किचन में जाती हैं जैसे डोर हुआ है, तो उन्होंने डोर को बहुत तेज़ी से मारा, मतलब कि तेज़ी से बंद किया. slamming का मतलब क्या है पे? दरवाज़ा तेज़ी से बंद करना. ठीक है. One was left standing alone. One वहाँ अकेला खड़ा रह गया, wondering what had gone wrong. और वो देख रहा था, आश्चर्य हुआ कि ऐसा हुआ क्या जो मम्मी ने ऐसे रिएक्ट किया. मेरी तो कोई गलती नहीं थी. ही थॉट आई डिडंट मेक एनी मिस्टेक. उसने सोचा कि मेरी कोई मिस्टेक नहीं, मैंने कोई मिस्टेक नहीं करी है. मैंने तो उनको डायरेक्शन बताई थी, मैंने नमक को भी सही जगह रखा था, लेकिन दोनों ही काम रॉन्ग हो गए. और एंड आई एम नॉट एट फॉल्ट, लेकिन मैं गलती में नहीं हूँ, मेरी कोई गलती नहीं है. ओके, क्रैब घर नहीं आए तो मेरी गलती नहीं है, नमक नहीं मिला मुझे तो मेरी गलती नहीं है. नाउ यू कैन सी हाउ लेजी और हाउ सिली वन वॉज, कि लेजी भी था वो और इतना सिली भी था. ओके, फॉर द एंटरटेनमेंट, फॉर द सेक ऑफ हिमसेल्फ, अपने लिए, अपने अच्छे के लिए, फॉर हिज ओन एंटरटेनमेंट, ही डिड नॉट फॉलो हिज मदर्स इंस्ट्रक्शंस. ओके, अपनी मम्मी के इंस्ट्रक्शन को फॉलो नहीं किया. ही डिडंट फॉलो हिज मदर इंस्ट्रक्शन और इवन यू कैन से ही वॉज अ डिसऑबिडियंट. ओके, उसने मम्मी को फॉलो भी नहीं करा, मम्मी के लिए काम भी नहीं किया, और उसने जो रीज़न बताया वो भी अच्छा नहीं था. तो इसमें थोड़ी हंसी भी आती है, थोड़ी फनी है, थोड़ी फनी स्टोरी भी है बेटा. सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस स्टोरी वेरी वेल. नाउ योर होमवर्क इज, सो बेटा टुडेज होमवर्क इज रीड द लेसन अगेन वेरी केयरफुली. मतलब आपको ये लेसन दोबारा रीड करना है, लेसन 4 फनी 1. ओके, दिस लेसन यू हैव टू रीड वेरी केयरफुली. एंड इन ऑनलाइन क्लास आई विल आस्क सम क्वेश्चंस व्हिच विल बी रिलेटेड which will be related to this lesson also. Okay, so do come in online class, I'll be there for you, and I am your teacher Shivani Singh for few days. Thank you so much.